गाइस फाइनली आज हमें हार्ले चलाने का मौका मिल रहा है और ये हार्ले की चाबी मेरे पास है आज। और आपको बताऊंगा मैं हार्ले स्टार्ट करके यहाँ पे हमारी शॉप पे काफ़ी दिन से कितने हार्ले लगाया हुआ था और आज हमें मौका मिला है। वो बंदा चाबी दे के गया है और बोल रहा है कि आप मेरे बाइक को स्टार्ट कर दें। आज फाइनली हम हार्ले आप देख ही सकते हैं हार्ले वीडियो को स्टार्ट करने वाले हैं और इसकी साउंड सुनाऊंगा।